सो हे गाइस, और आज मैं वीडियोस बनाने वाली हूँ टायर का हवा निकाल के उसका जो ओरिजिनल साउंड है, तो मैं आज वो वीडियोस बनाने वाली हूँ। और जैसा कि मैं आपको बता देना चाहती हूँ, मैं वीडियोस बनाने के लिए कुछ और आई थी, बट मुझे ये भी वीडियो बनाना है। और मेरा एक सब्सक्राइबर है जो कि छोटा सा भाई है, प्यारा सा भाई है, ठीक है। वो 6 महीने से मेरे को लगता है, हाँ, वो मेरे को मैसेज कर रहा है, दीदी प्लीज़ टायर का हवा निकालने वाला वीडियोस बना दीजिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट बहुत महीनों से कर रहा है, तो फाइनली आज हम उसकी रिक्वेस्ट पूरा करने वाले हैं। तो आज हम फाइनली वही वीडियो, तो गाइज़ मेरे प्यारे से भाई के लिए मैंने सोच लिया है कि मैं वो वीडियोस बनाऊंगी। मैं इसलिए नहीं बना पा रही थी भाई, बात सुनो, क्योंकि मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा था कि हवा निकालना है टायर का या फिर कुछ और भी उसके साथ कोई मतलब कि बोलता है ना कि कोई एक्टिंग वगैरह करना है या क्या करना, मुझे कुछ नहीं समझ में आ रहा था, जिसके वजह से इतना समय हो गया, 4-5 महीने होने चला है, मेरे को पता ही नहीं कि मैं कैसे वीडियो बनाऊं। तो हम उससे खुद पूछे, मैं मतलब यूट्यूब में उसने कमेंट किया था, तो मैंने कमेंट का रिप्लाई दिया कि भाई बताओ मैं कैसे बनाऊं ये वीडियो। तो उन्होंने कहा कि सिर्फ टायर का हवा निकाल देना है, ओरिजिनल साउंड रिकॉर्ड करना है, फुल वीडियो चाहिए उसको, लंबी वीडियो। तो मैंने रिप्लाई किया ओके भाई ठीक है, आपकी वीडियोस आज से कल तक में फाइनली बन जाएगी। तो गाइज़ हम फाइनली वीडियोस बनाने के लिए ही आए हैं। तो भाई आपके लिए आज वो वीडियो आपको मिल जाएगा, आज आपके लिए वीडियो बन गई है। थैंक यू सो मच। तो ऐसे ही मेरे वीडियो में प्यार और सपोर्ट दिखाइएगा। थैंक यू। देखो आज मैंने इस बेचारी का हवा मैं निकाल रही हूँ, ओके ध्यान। जब बोल लिए तो सुन में तो लगा इसका तो निकल गया, उसका निकालते हैं। तो भाई देखो तुम्हारी इच्छा हम पूरी कर दिए हैं। कहाँ गया भाई? सारा हवा निकल गया। देखो हमने आपके कारण सारा हवा निकाल दिया है, ठीक है। देखो अब तो खुश भाई, अब तो खुश हो ना, हमने सारा हवा निकाल दिया, अब तो खुश हो। अब मत बोलना दीदी तुम अपने मेरे कमेंट का तुम रिप्लाई नहीं देती हो, है ना। ठीक है, अब नेक्स्ट वीडियो कुछ भी हो तो मैसेज करना, ठीक है, हम वीडियोस बना देंगे। ओके बाय बाय।